देखा हमारे पंडित जी हमें आराम देवे खातिर खाना ले आए हैं। ये देखा है एकदम से बढ़िया मसूर, खड़ी मसूर और मखाना का सब्जी हो। इतना टेस्टी हम तो टेस्ट किया, बहुत गजब का टेस्टी हो। और इधर चावल बा और धनिया टमाटर की चटनी हो। और इधर छोट छोट देखा एक रोटी ऐसे मोड़ ले, एक कवर बना ले, बस इतने हो। रोटी की साइज एक कवर का हो। कैसे बनत है इतनी बड़ी रोटी, हम पंडित जी से पूछे लगे, क्या हमसे तो बनबे नहीं करते इतनी छोट। तो भैया बहुत टेस्टी खाना हो। मत बदनाम करे जब खाने होने के, मत बदनाम करे जब मेस के। बहुत बढ़िया रहता। बाकी आप सबको मर्जी, जैसा आप सबके पसंद हो। भाई जुबान अपनी है, चाहे जो बोल रहा।